हेलो एवरीवन, वेलकम टू फैक्ट लाइन्स टीजी वंस अगेन। आई एम डॉक्टर तजल्ली गौशिया। आज हम एक फैक्ट के बारे में जानेंगे एंड डिस्कस करेंगे एज यूजुअल। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए फॉर फर्दर नोटिफिकेशन। तो लेट गेट स्टार्टेड। आज का जो हमारा टॉपिक है, फैक्ट है, वो बहुत ही कॉमन है। बहुत लोगों ने जरूर ये एक्सपीरियंस किया होगा कि हिचकी क्यों आती है, हिक्कप्स के क्या रीजन होते हैं। हमारी बॉडी के अंदर लंग्स और स्टमक के बीच में एक ऑर्गन होता है, एक अंग होता है जिसका नाम है डायफ्राम। ये रेस्पिरेशन प्रोसेस के दौरान हेल्प करता है, यानी उस क्रिया के दौरान हमें हेल्प करता है। जब भी हम सांस लेते हैं, यानी एयर को जब अंदर इनहेल करते हैं, तब हमारी चेस्ट जो है, लंग्स जो है, वो अपलिफ्ट होते हैं इस तरीके से। उस दौरान डायफ्राम जो स्टमक पे प्रेशर लगाता है और एयर इनहेल होती है, अंदर आती है लंग्स में। ठीक इसी जब हम एक्सहेल करते हैं, यानी हवा को, सांस को बाहर निकालते हैं, तब ये डायफ्राम लंग्स को प्रेस करता है और सारी हवा जो है वो आउट हो जाती है, बाहर निकल जाती है। देखिए, डायफ्राम एक प्रेशर कुकर की तरह काम करता है। जब स्टमक में किसी वजह से गैस या एसिडिटी इंक्रीज हो जाती है, तब ये डायफ्राम इरिटेट होना स्टार्ट हो जाता है और इसका साइज सिकुड़ने लगता है। इस सिचुएशन की वजह से लंग्स में जो एयर जा रही होती है उसमें रुकावट आने लगती है और इसी वजह से एक साउंड प्रोड्यूस होती है जिसे हम बोलते हैं हिक्कप्स या हिचकी। ये एक रीजन है हिक्कप्स होने का। अगर आप खाना बहुत तेजी से खाते हैं या लिक्विड पानी बहुत तेजी से पीते हैं तो भी हिक्कप्स या हिचकी आ सकती है। या अगर आप खाना बहुत जल्दी जल्दी खाते हैं, पानी बहुत तेजी से पीते हैं, जल्दी जल्दी पीते हैं, ज्यादा पीते हैं, तो भी एक रीजन हो सकता है हिक्कप्स का। अगर वैसे ये हिक्कप्स जो है वो बहुत बड़ी बीमारी नहीं है, लेकिन अगर ये हिक्कप्स बहुत लंबे समय से आपके साथ हो रहा है तो आप फौरन डॉक्टर के पास जाके विजिट करिए, उन्हें दिखाइए। क्योंकि हिक्कप्स से एयर के पैसेज में रुकावट आती है। अगर एयर के पैसेज में रुकावट आ रही है तो हमारे इसका असर हमारे ब्लड सर्कुलेशन यानी खून के बहाव पे पड़ेगा और हमारे हार्ट पे भी इसमें दिक्कत हो सकती है। हार्ट के रेगुलेशन में, सर्कुलेशन में भी इसमें दिक्कत आ सकती है। होप ये आपको फैक्ट अच्छे से क्लियर हुआ होगा। मिलते हैं एक नेक्स्ट फैक्ट के साथ। टिल देन बने रहिए फैक्ट लाइन्स टीजी पर। सी यू अगेन एंड गुड लक।